अल्लाह के बनाए हुए 5 ऐसे मोर जिन्हें देखने के बाद आपका भी दिल खुश हो जाएगा, जिसमें नंबर 5 पर नाम आता है ग्रे पीकॉक पिजेंट का, जो कि ग्रे कलर में पाए जाते हैं। और जब ये मोर अपने परों को कुछ इस तरह फैलाता है तो तब ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत दिखते हैं। नंबर 4 पे है रेड एंड ब्लू पीकॉक, जिसकी पूरी बॉडी रेड और ब्लू कलर की होती है, जिसकी वजह जेनेटिक डिसऑर्डर है। नंबर 3 पर नाम आता है रेनबो पीकॉक का, जिसके पूरे शरीर में रेनबो के सारे कलर पाए जाते हैं और अपने पंखों को खोलने पर ये बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। नंबर 2 पे आता है व्हाइट पीकॉक, जो कि दुनिया का सबसे रेयर पीकॉक है और इसके शरीर का हर एक हिस्सा सफेद कलर का होता है। नंबर 1 पर नाम आता है इंडियन पीकॉक का, जो कि दुनिया का सबसे खूबसूरत मोर है और ये ब्लू और ग्रीन कलर में पाए जाते हैं, जो बहुत ही आसानी से उड़ भी सकते हैं।